आप कहाँ से? जी वैसे मैं बिहार से हूँ, दिल्ली से हाफ डाउन कर रहा दिल्ली में। अच्छा, दिल्ली से आ रहे थे जी आप? हाँ, दिल्ली से। दिल्ली से आ रहे हैं। जी हाँ। तो आपको एक तो इन्हें दीजिए हार्ट का, ये बता दिएगा तुम्हारा एक छल्ला पड़ेगा ये जी हार्ट के बता रहे डॉक्टर के छल्ले पड़ेंगे, 2 नस ब्लॉक। 2 नस मिलोगे। जी। और तुम्हारी ये सब दर्द था? ये सब दर्द था। और ये यहाँ पे अब कोई पैरों में आ रहा है? पैरों में भी नहीं आ रहा अभी तक। घुटनों में आ रहा है? नहीं अभी यहाँ कहीं आ रहा है? नहीं अभी जो नहीं। तुम सीना भारी भारी बताते, मेरा सीना जकड़ा हुआ है ये बताते थे, अब जकड़ा हुआ सीना? जी सीना खाली हल्का हुआ है। हल्का हल्का हुआ है। हल्का हुआ। आप हमारे इलाज से खुश हैं? जी बिल्कुल खुश है। बिल्कुल खुश हैं। देखिए इन्हें थायराइड भी है, ये है इनकी वाइफ है, इनका भी इलाज हम करेंगे क्योंकि इनका सारा गला सूजा हुआ है और ये सूखती आ रही है, कमजोर होती आ रही है। इनका भी इलाज हम देंगे। देखिए ऐसा होता है किसी न किसी की फाइनेंस प्रॉब्लम होती है पैसे की, तो इसी चक्कर में मतलब नहीं करा पाते, तो ये थोड़ा अपना इलाज करा लें, फिर उसके बाद में ये इनका भी इलाज करेंगे। और आप बिल्कुल दिमाग से निकाल कर टेंशन फ्री जीना, कोई आपको छल्ले डलवाने की कोई जरूरत नहीं है। अल्लाह के करम से मैं आपसे वादा करता हूँ, देखिए बाकी उसके हाथ में सब कुछ, आपको कोई छल्ला डालने की डलवाने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल आपको जिंदगी में मतलब अटैक नहीं आएगा, मैं समझता हूँ अटैक नहीं आएगा। अब थोड़ा सा मैं तुम्हें दिखा के भेजूंगा कि अटैक क्यों नहीं आएगा, किस वजह से नहीं आएगा, वो सिस्टम में दिखा के भेजूंगा। आप हमारे इलाज से खुश हैं? बिल्कुल। और लोग ले सकते हैं? और लोग बिल्कुल ले सकते हैं, जिनको भी तकलीफ हो ये सबकी, ये जरूर आए एक बार। एक वर्ड सिर्फ मेरी तरफ से बोल दे कि अगर यकीन हो तो यहाँ आए, वरना घर से ना आए। बिल्कुल बिल्कुल यकीन हो तो यहाँ जरूर आया, और हम भी यहाँ पूरे यकीन के साथ आए हैं यहाँ। या घर से ही न चले, घर से ही नहीं चले, बिल्कुल यकीन ना हो तो ना चले घर से। क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि आपने आपसे पूछा, आपने एक सेटिंग ली, अब उन्हें जैसे सरदार जी बैठे हुए, उन्होंने एक सेटिंग ली, उन्हें नहीं लगा एक सेटिंग मारा, होता दर्द उठ गया था। जब जॉइंट खुलेंगे तो दर्द भी पड़ता है, बिल्कुल दर्द भी पड़ता है, तो मुझे कहते हैं मेरे तो दर्द बढ़ गया, पता चला दूसरे भी पेशेंट में चला जाए। तो ऐसा इसमें ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। तीसरी सेटिंग में अगर किसी की एक सेटिंग में दर्द बढ़ जाता है तो दूसरी सेटिंग में कवर कर लेते हैं, दूसरी में नहीं कवर होता, तीसरी सेटिंग में तो कवर हो ही जाता है। जी। हाँ, और इसका हम जो इलाज कराते हैं, अगर हमारे जैसे जितने दिन का हमने आपको इलाज बताया उस दिन अगर करा लिए तो जिंदगी में तुम्हें कोई बीमारी नहीं होगी, मैं समझता हूँ ऊपर वाली से। तो मतलब आप खुश रहें और अपना काम करें, जो करना चाहते हैं अपना धंधा करें, आपको कोई घबराने की कोई जरूरत की कोई स्टडी की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है।